कहाँ से है बेटा? पूना से आया बाबूजी। पूना महाराष्ट्र। महाराष्ट्र। आपके यहाँ तो ये सब वर्जित होता है, तो फिर यहाँ क्या करने आए? अभी एक फंस गए थे एक संत जी, निर्विला कौन सी संस्था है वहाँ की, जी गुरुजी। जानते हो? वहाँ अंधविश्वास में आता ना ये सब, फिर यहाँ क्या करने आए पंडुखर? आपके दर्शन करने को। क्या समस्या लेके आए, बोले यार? गुरुजी 5 साल से मेरा तबीयत बहुत खराब रहता है। क्या दिक्कत होती है? ऐसा पेट फूलता है कि कुछ नहीं, और? पेट नहीं फूलता है बाबूजी, माइंड का प्रॉब्लम है। बढ़िया। हमने लिखा आपके ऊपर तंत्र भारी है, पागल टाइप दिमाग घूम जाता है, हुक्म सिंह नांग है, पिता का नाम शिवनाथ है, मकान में आवाज भी आती है। हाँ बाबूजी सही है। आवाज आती है? आती है। कैसी आती है? ऊपर से सत से आवाज आती है, दम दम दम, रात को 12 बजे के बाद जो है। अब इसका कई कारण होते हैं। वैज्ञानिक लोग कहेंगे कि लेंटर में गैस बन रही होगी, इसलिए चटक रहा है, दमदम की आवाज़ आ रही है। हमारे यहाँ प्रेत बाधा का असर आ रहा है, प्रेत बाधा के कारण से यह व्याधि बनी है, पागल टाइप स्थिति हो रही है और मकान में चलने की आवाज़ आती है। और यह रात्रि में 12 बज के हमेशा 11 मिनट पे आती है, नोट कर लीजिएगा। ना 9 पे आएगी और ना 13 पे आएगी, और 2 बार आती है। हाँ गुरुजी। जाओ, आशीर्वाद है। माइक नीचे रखो, डाटा समाप्त, नीचे उतरो।